गुड मॉर्निंग दोस्तों, आरजे ब्लॉग में आपका स्वागत है। आई होप आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों बढ़ते हैं हम अपने पहले टास्क की ओर। आप लोग वीडियो में बने रहें, मिलते हैं थोड़ी देर बाद। तो दोस्तों आप लोग चेक कर सकते हैं, इस सुबह की पहली किरण सचमुच बहुत मन मोह लेती है। और दोस्तों शिव जी की पिंडी के ऊपर जो घड़ा होता है, हम उसमें शुद्ध जल। तो दोस्तों आप लोग चेक कर सकते हैं, ये हमारे लगवैली बुमतीर HRTC के ड्राइवर साहब बड़े ही स्नेह प्रेम से घड़े में जल इकट्ठा कर रहे हैं। तो दोस्तों घड़ा जल से पूर्ण रूप से भर गया है। तो दोस्तों अभी ले चलते हैं इसको ध्वजक शिव जी की पिंडी के ऊपर। और दोस्तों जो ये जल होता है, ये हमारे लोकल बोली में से जायरू पानी, अर्थात हम इसे शुद्ध जल मान। और दोस्तों पिंडी के ऊपर जो ये बूंद बूंद गिरती है, इसे बसोधारा कहते हैं, अर्थात शुद्ध जल। तो दोस्तों सुबह का मेरा पहला टास्क कंप्लीट हुआ। तो दोस्तों अभी निकलते हैं घर की ओर। फिर दोस्तों नहा धो के फ्रेश हो जाते हैं, फिर निकलते हैं अपने काम पे वॉशिंग। तो दोस्तों वीडियो में बने रहे, मिलते हैं थोड़ी देर बाद।
तो दोस्तों मेरे YouTube मंच पे आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों बढ़ते हैं हम अपने दूसरे टास्क की ओर। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक वॉच कीजिएगा, मिलते हैं थोड़ी देर बाद। तो दोस्तों मैं पहुंच गया हूं काम पे वॉशिंग। तो दोस्तों पहले कपड़े चेंज कर लेते हैं, फिर लग जाते हैं काम पे। तो दोस्तों समय हुआ है 1:10। तो दोस्तों आज फिर लाइट ने बहुत परेशान किया। सुबह से 5 मिनट के लिए आ रही है, 15-20 मिनट के लिए कुल। तो दोस्तों एक तो आज मैं अकेला आया हूँ काम पे, छोटा भाई आज घर पे ही ज़रूरी काम से रुका है। और दोस्तों अभी कर लेते हैं लंच। तो दोस्तों वीडियो में बने रहें, मिलते हैं थोड़ी देर बाद। आज का जो मेरा दूसरा टास्क था वो कंप्लीट हुआ। तो दोस्तों अभी निकलते हैं घर की ओर और जाते जाते दोस्तों बाइक की सर्विस भी कराते हैं। तो आप लोग वीडियो में बने रहें, मिलते हैं थोड़ी देर बाद। तो दोस्तों समय हुआ है 6:40। तो दोस्तों आज के ब्लॉग की समाप्ति मैं यही करता हूँ। आप लोग वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आप तक ज़रूर पहुँच सके। एंड बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।